बोलो क्या हुआ तुमने फर्स्ट हिस्ट्री बोला। मुझे पहले 4 साल पहले लेफ्ट साइड में दर्द था। ओके बहुत सारी जगह पता लगाया, काफ़ी कंपनी में जब मैं वर्क करता था तो भारी किस्म का वेट उठाया। 4 साल ऐसा तकलीफ थी कहाँ की एक जगह नाटी डॉक्टर इन लोगों ने भी ने बताया तो 25 दिन का ट्रीटमेंट दिया। उसके बाद वो जैसे कम पड़ा। अब ये 2 महीने से ज़्यादा वजन उठा है एक चीज़ में बड़ों काम का, तो राइट साइड पकड़ा तो सबसे ज़्यादा। अच्छा वजन उठाने के बाद में ऐसा हुआ तुमने। हाँ, ओके क्या तकलीफ होती तुमने। झुकने, फिर बैठ गया तो उठने, अच्छा बैठने, ओके सोया तो भी आइडिया ऐसे सोना, हाँ उठा तो भी आइडिया ऐसे अपना। कभी कभी एकदम से रिलीफ आता है कि दर्द खाई थी। ओके अब जस्ट 2 मिनट यहाँ बैठा तो रिलीफ होगा, बाहर गया दर्द नहीं था। और फिर मुझे पेन शुरू ऑन एंड ऑफ पेन आता है तुमने। हाँ। कभी कभार दर्द ज्यादा हो जाता है, हाँ। कभी कभी कम हो जाता है। तो डेली रूटीन जो काम करते हैं तुम्हें डेली उसमें तकलीफ हो रही है तुम्हें हाँ। बैठने उठने में। हाँ। अच्छा तुम्हारा posture क्या होगा तो look at his posture. His right shoulder is down, he is tilted on the right side. Okay, his whole pelvis is shifted to the left. Okay, and look at this. It's not matching. It's coming straight here. The pelvis is rotated towards the right side. Even look at his neck. Neck is rotated towards the right side. His posture is totally very bad. Right shoulder is tender. थोड़ा वॉक करो जी, चलो। ठीक है। बैठ को उठने में तकलीफ है तुम ना। हाँ। अभी क्या करो सामने झुको। कितना होता था? कितना होता है कोशिश करो। दुख रहा है? झुको। दुख रहा है कि? कितना होता है पूरा कोशिश करो झुको। उधर से। अच्छा सीधा खड़े हो जाओ। साइड बेंड हो जाओ जी। अभी दुख रहा है? नहीं। ये साइड? नहीं। पीछे? अब दुख रहा है। सीधे तरफ झुकने से दुख रहा है। हाँ। ओके पीछे? हाँ गुड। फ्लेक्शन रिस्ट्रिक्शन एंड राइट लैटरल बेंडिंग रिस्ट्रिक्शन है मूवमेंट है। और पोस्चर में आपको राइट शोल्डर टिल्ट है और राइट ट्रांसलेशन ऑफ पेल्विस है। अभी इधर देखो एक्सरे। देखो जी ये तुम्हारा आपको होल पेल्विस बोले तो फाउंडेशन का एक्सरे लिखो यहीं। एक्सरे में क्या है देखो, ये आपको तुम्हारा फर्स्ट ऑब्टूरेटर्स, ये एक साइड का ये होल बड़ा है, ये एक साइड का छोटा है। ओके और इसका जो लेंथ है राइट साइड आपको 157 mm है, लेफ्ट साइड आपको 150 mm है। ये 7 mm ऐसा पीछे आपको है। PIEX बोले तो पोस्टीरियर और इंटरनल एक्सटर्नल रोटेशन बोलते हैं हमें। एक्सटर्नली रोटेट होगा। ये साइड आपको छोटा है, मतलब ये आगे की तरफ चलेगा। ये इलियम PI इलियम बोले तो पीछे की तरफ है। और ये आपको तुम्हारा ट्रायंगुलर बोन है, इसे हमें सेक्रम बोलते हैं। ठीक है। और इसका बेस आपको इम्बैलेंस है, ये ऊपर नीचे है। और इसका मेजरमेंट देखें तो ये 39 mm ऑन द लेफ्ट, 45 mm ऑन द राइट है। इसका मतलब 6 mm क्या हुआ है, ये साइड ऐसा पीछे आपको है। तुम्हारा पेल्विस कैसा रहता है बोले तो ये लेफ्ट साइड आपको एंटीरियर चले गए, ये राइट साइड का पीछे आ गए। ये आपको तुमने इधर स्ट्रक हो रहा है जी। इसकी वजह से तुमने वो पेन आ रहा है। पेल्विस में बैठे तो उठे तो पेन आता है तुम्हारा सेक्रम में, चलते वक्त पेन आता है सेक्रोइलियाक जॉइंट में। ये रहा तुम्हारा पूरा फाउंडेशन। ठीक है। इसमें आपको पेल्विस इम्बैलेंस है, ऊपर नीचे है। ठीक है। और ये एपी व्यू में क्या है बोले तो ये आपको लैटरल पिक्चर तुम्हारा जी। ओके
इसमें वेरी क्लियर एक चीज़ क्या दिखा तुम बोले तो तुम ना देखो ये सेक्रम, जब ये सेक्रम राइट साइड पोस्टीरियर आपको है ना, उसकी वजह से ये पूरा स्पाइनस प्रोसेस रोटेट होता है। फॉर एग्जांपल देखो ये सेक्रम बोन आता है, जब एक साइड ऐसा ऊपर उठता है ये तुम्हारा पूरा स्पाइनस प्रोसेस ऐसा रोटेट हो जाता है। अच्छा अच्छा। बिकॉज ऑफ द सेक्रम मिसअलाइनमेंट पूरा तुम्हारा लंबर स्पाइनस रोटेटेड टू द लेफ्ट साइड। ओके, राइट सेक्रम एडजस्ट करने से वो क्या होता है, वो बैलेंस हो जाता है। और एक बात, और एक चीज इधर देखो, ये लैटरल व्यू में ये वर्टिब्रास आती है, इसके बीच में डिस्क आता है इधर, और ये बीच में खोल आता है, इसे हमें फेरामेना बोलते हैं। ये होल, ये तुम्हारा L5 जो लास्ट का वर्टिब्रा है ये थोड़ा पीछे की तरफ है। अच्छा। कंपेयर टू दिस ये थोड़ा पीछे है। ये क्या इधर आपको फेसेट बोलते हैं, फेसेट बोले तो जॉइंट आता है लंबा स्पाइन का, वो आपको इधर स्ट्रक हो गया, उसके अंदर मूवमेंट कम है। और ये जो डिस्क का स्पेस देखो इधर से इधर को बहुत अच्छा है स्पेस ये, बट इधर कम है, इधर तो बिल्कुल कम है। मे बी चांसेस ऑफ नर्व पिंचिंग, उधर क्या होता है बोले तो ऐसा लंबर स्पाइन आता है। ये 5 वर्टिब्रा रहते हैं लोअर बैक में, ये डिस्क आती है, ये वर्टिब्रा आता है, इसके बीच में डिस्क आता है, इधर होल आता है, इसे फेरामेना बोलते हैं, इधर से एक नर्व पास होता है इधर ये होल में से। ये तुमने दबक को क्या हो गया बोले तो ऐसा बल्ज हो गया, ये बाहर की तरफ निकल को नर्व को प्रेस कर रहा है, उसकी वजह से तुमने एक पो में सुंद होना, दर्द आना, उसमें वीकनेस पूरा डेवलप होता है, रेडिएटिंग पेन बोलते हैं, लंबार रेडिकुलोपैथी बोलते हैं। इट्स वेरी क्लियर, L5 सबलक्सेशन है, सेक्रम ऑन द राइट है, और तुम्हारा पेल्विस है। ये आपका तुम्हारा काज, तुम्हारा जो दर्द आ रहा है, तकलीफ हो रही है, जैसा तुम्हें बोले थे हिस्ट्री 2 महीने पहले क्या कि वजन उठा को ये सबलक्सेशन हो को है। अभी कैरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट से इंशाल्लाह ये अलाइन हो जाता है स्पाइन तुम्हारा। एक 10 डेज करेक्शनल प्लान लेते हो, 10 डेज के बाद में अगेन एक्सरे निकाल लेते हो, उसका पूरा इसमें रिजल्ट मालूम आता है। दिस इज एक्सरे रिपोर्ट ऑफ फाइंडिंग। नाउ वी विल गो डू द मोशन पैल्पेशन। ठीक है, नाउ कंडक्टिंग द होल PSIS। इसी सामने फॉरवर्ड में झुको, आगे थोड़ा झुको। बहुत दुख रहा है, बहुत दुख रहा है, उठो जी। कितना होता है कोशिश करो, और एक बार आगे झुको। ओके, उठ। अभी क्या करो, ये सीधे पाँव को ऊपर उठाना चाहिए, चलो। ओके, उठा। सी राइट थंब इज गोइंग अप, राइट थंब इज गोइंग अप, either it should come down. Wait, contacting the PSIS and the second sacrum tubercle. अभी लेफ्ट ऊपर, see left side is coming down. It means he has right fixation of the joint. जी तुमने इधर राइट साइड में दुख रहा है नहीं? लेफ्ट में नहीं है। See again, my thumb is going up. Instead this will come down. उठाओ जी पाँव। See, this is going upside, this is going in the opposite direction. Fixation. ये से उठाओ जी। This is coming down. This is the actual normal movement of the SA joint. ठीक है। अभी इसके ऊपर बैठ के सच स्ट्राइट बैठे जी, सीधा। गुड। ओपन, दो भी ओपन करो, चौड़ा करो, क्लोज, रिसर्च करो, 4-5 बार करो। See what the butterfly movement in the SA joint. Okay, straight बैठो। अभी only right open करो। See along with the right, my left thumb is going. करो रिसर्च। अभी लेफ्ट ओपन करो, लेफ्ट साइड इज ओके।
is the motion palpation of the joint. ऐसा पीछे खींचो जी. Now we are going to check the movement. Bony palpation. पीछे करो झुको. दर्द है. ये करो. L4. L4. कौन सा ज्यादा है? ये फिंगर रखे ओच और ये देखो S1 नहीं This is your L5. Again, see, नहीं आराम से बैठ जाते हैं. Look at his posture. He has more kyphosis, the thoracic spine, rounded shoulder, and this kyphosis, and even he has the more lordotic curve because the sacrum basis the posterior. Now we are going to do the static palpation. Static palpation. Look at he has the fluid moving there. Slightly he has scoliosis. Scoliosis थोड़ा तुम्हारा कर्व है जी. स्पाइन है हाँ ये थोड़ा क्रॉस हो गया इधर. और इसके अंदर स्वेलिंग भी है. देखो. See here immediately the tissue is changing. Look at this. See here. Yeah. Maybe all about he has pain here. दर्द है जी. This side is more swollen. This side is not. Static palpation of the spine. Maybe this is C7, C8. Yes, exactly the C7. दर्द है जी. इसके posterior. ठीक है. Now we'll just move to the adjust. Shadow पड़ रहे हैं. जी. He has more swelling on the right side. देखो जी ये फुगारा है. ये पूरा swelling है देखो इधर. इनको एक्चुअली ये स्पाइन है ना इधर थोड़ा कर्व है. ये आपको शोल्डर तुम्हारा T7 सबलक्सेशन ऑन द राइट साइड. देखो ये पूरा swelling है. और इवन द sacroiliac joint राइट साइड. ये पूरा पाँव पर उठाओ जी. छोड़ो. उठाओ. छोड़ो. पाँव उठाओ जी. दुख रहा नहीं. राइट में दर्द आ रहा है. उठाओ. ओके. Now I am going to adjust the right sacrum. Then we'll come to the L5. Okay. This segment posterior है. So I am directly adjusting the sacrum. Come near. Come near and relax. Beautiful. अभी वो now we are adjusting the L5. So L5 this is PSIS. This is L5. ये दर्द है नहीं इसमें. So contacting the L5. Tissue spine. Roll in. Fully relax. Roll in. Beautiful. वॉक करो. अभी कैसा फील हो रहा है जी? रिलीफ है. थोड़ा ट्विस्ट आना हो जगह पे लेट से पेन है. ओके ओके. अभी फॉरवर्ड बेंड करो. आगे झुको. ओह ग्रेट. उठो. झुको. अभी कैसा फील हो रहा है? पेन
रिलीफ है थोड़ा। लाइट से है नहीं। हाँ। अभी अपर स्पाइन एडजस्ट करेंगे। This is T7 subluxation. See, he has more swelling here. This side is flatter, this side is height. He has more swelling this area. Now we are going to adjust his the T7 vertebra contact. Tissue slab. Relax. ढीला छोड़ो जी. Oh, beautiful. See, wow, see the swelling is going. Completely the fluid is moving now. देखो जी swelling ऐसा आज कम हो जा रहा है. होगा almost. What a beautiful adjustment. See, the swelling immediately reduced after adjustment. What happened? Because of T7 subluxation, the fluid is stuck it there. The fluid is not moving. Now after adjustment, see it's moving. Almost the swelling is reduced. Now we take this T3 on the right. Yes. Oh, beautiful. स्ट्रेट हो जी, मुंडी स्ट्रेट रखो. ग्रेट. वॉक करो. हाँ, इधर फिरो जी, हमारे साइड है. आ गया हूँ स्ट्रेट. देखो ऑलमोस्ट फर्स्ट एडजस्टमेंट के बाद में थोड़ा बहुत पॉस्चर इम्प्रूव हुआ है. अभी सामने झुको जी, फॉरवर्ड बेंड करो. वेरी गुड. उठो, करो एक्सरसाइज 2-3 बार. नाउ ही इज एबल टू मूव. रेंज ऑफ मूवमेंट पूरा इम्प्रूव हो है नहीं. अभी पूरा झुकने हो रहा है. अच्छा को देखो, लेफ्ट राइट साइड. अच्छा थोड़ा दर्द है. आगे फॉरवर्ड झुको जी. वाह, ही इज टचिंग ग्राउंड नाउ आफ्टर एडजस्टमेंट. ठीक है, फर्स्ट कैरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट के बाद कैसा फील कर रही हैं? पहले अब एकदम आराम देना. फीलिंग रिलैक्स. रिलैक्स. ओके फाइन. अभी क्या करो, थोड़ा आइस कंप्रेशन करो और नेक्स्ट रिव्यू आफ्टर 3 days. ओके डन.